हेलो दोस्तों, हमारे पास आज है गिरनारों का माइक। आप सबको इसका अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाने वाले हैं। देख सकते हो दोस्तों, ऐसा पैकेजिंग के साथ आया है, देख सकते हो। चलो फाड़ते हैं। देख लो गाइस, हाजिर है इसका लपेटा। अरे कहना क्या चाहते हो? ओह नहीं है दोस्तों, बिल है, बिल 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 बिल। क्या बढ़िया था गुरु। देख सकते हो, बिल है दोस्तों, पढ़ लीजिएगा। चलो इसको साइड में हटाते हैं। देख सकते हो दोस्तों, गिरनारो। चलो दोस्तों, इसका भी अनबॉक्सिंग करते हैं। देख लो, पूरा मस्त सिल्क पैक के साथ मिला दोस्तों। को ऊपर का पन्नी निकल चुका है, देख सकते हो। देख सकते हो, गिरनारो S13। चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। इधर से निकलता है, आप सबको थोड़ा देख सकते हैं, हम भी नहीं देखे। वो सील के अंदर में मिला है, देख सकते हो। जन्म कुंडली समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? होना ही है। देख सकते हो, फोन नंबर सब लिखा हुआ है। चलो दोस्तों, इसको निकालते हैं। क्या क्या मिला है वो आप सबको दिखाएंगे। देख सकते हो, मस्त डिलीवरी के साथ मिला है। देख सकते हो, इसको थोड़ा साइड हटाओ। देख सकते हो, इसको पहले देखते हैं क्या क्या मिला है। थोड़ा भारी सा लग रहा है दोस्तों, थोड़ा भारी भारी सा। वाओ, लाइटनिंग केबल देख सकते हो, मतलब लाइटनिंग ओटीजी है। वाओ, देख सकते हो, टाइप सी है। दो टाइप सी मिला है दोस्तों, देख लो। ऐसा एक लाइटनिंग है, आईफोन के लिए है दोस्तों, देख सकते हो। ये सबको साइड हटाओ। देख सकते हो, इनको यूज करने का तरीका दोस्तों थोड़ा दिया गया है। इधर भी है जन्म कुंडली, इसको रखते हैं साइड पे। इसको भी, इसका भी कुछ काम नहीं है। देख सकते हो, केवल दो को दिए हुआ है, देख सकते हो। इसको भी कुछ काम का नहीं है, ये भी कुछ काम का नहीं है। ये भी। चलो इसको चेक करते हैं। देख सकते हो, पूरा स्मूथ आया है दोस्तों, पूरा मस्त। देख सकते हो, वाह नाइस। देख सकते हो दोस्तों, पूरा मस्त है। गिरनारो है, गिरनारो। चलो देख सकते हो दोस्तों, देखे थे ना वीडियो पे, वो उतना अच्छा से नहीं दिखा था। देख सकते हो, ये है टाइप सी कनेक्टर। ये देखो, दो माइक है, देख सकते हो, दो माइक है। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ चार्ज करने के लिए इसको निकालना पड़ता है, देख सकते हो। यहाँ भी देख सकते हो। कोई भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जैसे जल्दी से कर दीजिए। देख सकते हो, पूरा मस्त है, पूरा प्रीमियम। चलो इनको चार्ज करके देखते हैं। ये उल्टा से साज रहे हैं, एकदम 100% है दोस्तों, पूरा 100%। देख सकते हो, 100% है, 100%। बैटरी के साथ मिलता है।
देख सकते हो लाइट जल रहा है ना, देख सकते हो। इसको भी ऐसा चार्ज देते हैं, देख सकते हो ऐसे चार्ज होता है। मतलब वीडियो बनाने के लिए यूट्यूबर लोगों का अच्छा माइक यही है, देख सकते हो। इसका मस्त क्वालिटी है। चलो चेक करते हैं इनका थोड़ा, पूरा चेकिंग वीडियो चाहिए तो चैनल पे मतलब कमेंट करना, इस वीडियो पे पूरा डाल देंगे। ऐसे कॉलर पे लगाते हैं, चलो ऐसा ऑन होता है, देख सकते हो लाइट हार्ड तरीके से जल रहा है ना, देख सकते हो। पूरा वीडियो देखना है तो कमेंट कीजिएगा, ला देंगे पूरे पब्लिक प्लेस पे वीडियो बनाएंगे। कैसा आता है कि कैसा नहीं आता है वो आप सबको दिखाएंगे। हेलो गाइस, देख सकते हो गिरनारों के माइक से बन रहा है ये वीडियो, देख सकते हो कैसा नॉइस आ रहा है वो आप सबको खुद सुनाई दे रहा है। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो जरूर से कर दे। चलो दोस्तों, इस वीडियो पे इतना ही, अगले वीडियो पे मिलते हैं, बाय बाय।